देख सकते हैं आप लोग, ये गर्रा आ रहे हैं यहाँ सारे ट्रैक्टर धोने के नाम पे। ये चंदन आ रहा है, चंदन। ये चीता हमारा ट्रैक्टर धो रहा है यहाँ पर। ये गंगाधरी शक्तिमान आराम से रेस्ट कर रहा है, हार गया, थक गया ज़्यादा। ये देख सकते हैं, ये ट्रैक्टर धो रहा है रंपा। ये उसके दो कारण अर्जुन आदमी, ये अपनी गाड़ी धुल चुकी है। ये ट्रैक्टर ऑटो, एक ट्रैक्टर चला गया धुलकर। ये देखिए, दो हेल्पर करण और अर्जुन। ये हमारे बाटले भाई को देखिए, अलग नहीं मान रहा है। ये देखिए।